नारायण हरि हरि है जग के पालनहारी। क्षीर सागर में रहते लक्ष्मीपति कहलाते। सत्यनारायण की कथा जो भी करता है, सत्यनारायण की कथा जो भी करता है, जीवन के सारे काम झट से बन जाते हैं। हर कण में हरि है, हर मानव में नारायण। हर कण में हरि है, हर मानव में नारायण। विष्णु जी दर्शन देते हैं अपने भक्तों को, अपने भक्तों को, अपने भक्तों को। नारायण हरि हरि है जग के पालनहारी।